हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, एक रेलवे की तरफ से नया नोटिस आया है। अपने जिन्होंने भी ग्रुप डी के लोको पायलट एलपी के फॉर्म अप्लाई किए थे, उनका अपना जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसका स्टेटस चेक करने के लिए रेलवे की तरफ से नोटिस आया है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको जाना होगा रेलवे की वेबसाइट पर। इसके लिए आपको आरआरबी की वेबसाइट ओपन करनी होगी। आरआरबी, जैसे ही आप आरआरबी लिखेंगे तो आपके सामने कई लिंक आ जाएंगे। इसके लिए आप में आरआरबी रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड इंडिया, जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो इसमें ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड के नाम से नीचे जितने भी जोन है सभी जोन के नाम आ जाएंगे। आपका जो भी जोन हो, आप कुछ निजी जोन में अप्लाई किया है, आप उस जोन पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मैंने चंडीगढ़ में किया है तो मैं चंडीगढ़ का लिंक ओपन कर लेता हूँ और ये चंडीगढ़ रेलवे की वेबसाइट ओपन हो गई। इसके बाद आप देखो यहाँ सब्जेक्ट क्लिक हेयर टू नाउ एप्लीकेशन स्टेटस ऑफ कैंडिडेट। यहाँ पर दो लिंक है, उनमें से मैं कोई भी एक ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आया है कि सिलेक्ट अप्लाइड स्टेट्स। जैसा कि मेरा यहाँ पर हरियाणा का है तो मैं हरियाणा ओपन कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर ये टेक्नीशियन, तो टेक्नीशियन का चेक कर सकते हो आप। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना है, उसके बाद सिक्योरिटी कोड और एंटर। ये आप टेक्नीशियन का चेक कर सकते हो। यहाँ पे पहले में आप टेक्नीशियन का चेक कर सकते हो और दूसरे लिंक में आप ग्रुप डी का चेक कर सकते हो। ये देखिए आपके सामने नया लिंक ओपन हो गया। अब यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दीजिए और अपना जोन, जैसे कि मैंने चंडीगढ़ में किया तो मैं चंडीगढ़ चेक कर सकता हूँ, करूँगा। यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे और यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ तथा यहाँ पर कैप्चर। और जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो आपके सामने आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको इसमें कोई समस्या आए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू। और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।